अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज़ मी मन्नत अली। होप सो कि आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो जी हमेशा की तरह आज भी मेरा पॉइंट चला गया। आज हमारी यूनिवर्सिटी में बोनफायर नाइट थी। हमारा आने का बिल्कुल भी दूर दूर तक कोई प्लान नहीं था और 5:30 बजे मैं उठी हूँ नींद से। मेरी फ्रेंड ने मुझे दिखाई है स्टीक, कहती ये यार स्टीक चेक कर कितनी औसम है, कितनी अच्छी बोनफायर नाइट हो रही है। मैंने कहा चलें, कहती चल। हम जनाब उठे ऐसे ही हम रफुलिये में उठे हैं। हमने किए स्टॉलर्स हम लोगों ने किए हैं, ये देखें हम लोगों ने स्टॉलर्स किए हैं। मैंने तो चलो खैर ड्रेसअप हो गई हूँ, लेकिन मेरी बेचारी दोस्त गाउन में ही घूम रही है। और ना हम लोग आ गए हैं बाहर। हमारा कॉन्फिडेंस चेक करें गाइस आप लोग कि हमें पॉइंट का कोई टाइमिंग नहीं पता, हमें कुछ भी नहीं पता। हम रोड पे आके खड़े हो गए। मैंने अपनी फ्रेंड से पूछा हाँ बहन क्या सीन है कि ना पॉइंट का, कहती पॉइंट तो 7 बजे चलने। मैंने कहा अब क्या करें। हमने करवाई जी कन्वेंस सच का फ्यूड यूनिवर्सिटी का पॉइंट जाया था, ख्वाजा फीद यूनिवर्सिटी का। हमने कहा अंकल प्लीज़ हमें अपनी यूनिवर्सिटी तक ले जाए, हमारा पॉइंट मिस हो गया। कहते अच्छा ठीक है। उन्होंने बिठा लिया, उनके साथ हम आए हैं कफ्यूड यूनिवर्सिटी तक। फिर नेक्स्ट आगे हम लोगों ने कन्वेंस हायर की है और अब हम यूनिवर्सिटी में आ गए हैं। चलें जी, टिकटें हमारे पास है नहीं, स्टूडेंट कार्ड हमारे पास नहीं है। एंट्री इतनी मुश्किल से ली है हम लोगों ने। ये हम लोग अभी चल के जा रहे हैं। ये बेचारी मेरी दोस्त जा रही है। अच्छा ये देखें बेचारी गाउन में भाग रही है। मैं तो फिर खैर ड्रेसअप हो चुकी हूँ और अभी हम लोग जा रहे हैं टिकट्स वगैरह लेने के लिए। चलें जी देखते हैं टिकट कहाँ से मिल रही है। टिकट काउंटर किधर है? मुझे लगता है इधर बाहर ही होगा। ओके गाइस, अब हम लोग इंटर होने लगे हैं। ये देखें मैं अपनी फ्रेंड्स को हॉस्टल से बेचारियों को पकड़ के तैयार करवा के लेके आई हूँ। मैंने कहा चलो तुम लोग भी, मैं तो जलील हो रही हूँ, ज़रा तुम लोग भी मेरे साथ चलो। अब हम लोग इंटर होने लगे हैं, वो सामने है और ना सामने है, देखते हैं जाके एंट्री करके। ये पता नहीं सामने गाड़ी की लाइट्स आंखों में पड़ रही हैं हमारे। चलो यार ओके गाइस, सब हम लोग इंटर हो चुके हैं। यहाँ पे लगा हुआ है स्टॉल और हम लोग बाकी ये इधर बॉनफायर का ये है, फायर हो रहा है। मीम से मोहब्बत, मीम से मोहब्बत, मोहब्बत मोहब्बतों की वाहिद, मोहब्बत मोहब्बतों की वाहिद। आइन से औरत, आइन से औरत, आइन से इश्क और इश्क ला शरीक। पसंद अपनी, ख्याल अपना, मिजाज अपना, कमाल क्या है। पसंद अपनी, मिजाज अपना, कमाल क्या है। जो यार चाहे वो हाल अपना बना के रखना, कमाल ये है। किसी को देना ये मशवरा कि वो दुख बिछड़ने का भूल जाए, किसी को देना ये मशवरा कि वो दुख बिछड़ने का भूल जाए, और ऐसे लम्हे में अपने आंसू छुपा के रखना, कमाल ये है। ओके गाइस, तो अब हो चुका है ख़त्म और हम लोग जाने लगे हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोगों को व्लॉग बहुत अच्छा लगेगा, बहुत पसंद आएगा। आप लोग भी हमारी बोनफायर नाइट बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा अगर आप लोगों को पसंद आता है। दुआ में याद